एम ए शहजाद खान साहब, जो कि जोडियक एक्सपर्ट तो हैं ही, लेकिन आपको अल्फाबेटिकल हवाले से भी बताएंगे वो ट्रांजिट अगस्त में कब लगने जा रही है, किन ब्रूज को बेनिफिट होंगे और किस किस शोबे में बेनिफिट होंगे, और अल्फाबेटिकल जो नाम जिनके हैं, जिन लोगों को अपनी डेट ऑफ बर्थ नहीं पता होता, नहीं पता लगती, या जिनको पता है, उन सबके लिए ये टॉपिक है। आपको भरपूर इसके अंदर नॉलेज मिलने वाला है। आइए जानते हैं और आप लोगों के सवाल के जवाब भी हम एंड पे लेंगे। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फलक शेख और आप देख रहे हैं फलक शेख ऑफिशियल। हमारे साथ मौजूद हैं रॉयल इंटरनेशनल पामिस्ट एंड एडवोकेट एम ए शहजाद खान साहब, जो कि आपको पता है एस्ट्रोलॉजर हैं, न्यूमरोलॉजिस्ट हैं, और आप इनके प्रोग्राम्स देख रहे होते हैं जो भी कैलकुलेशन बेस्ड होते हैं। नाजरीन, आपको पता है मुख्तलिफ तरह की ट्रांजिट अगस्त के अंदर लगने जा रही हैं। एस्ट्रोलॉजिकल इवेंट्स के हवाले से आपको पता है कि हम इस पर प्रोग्राम कर रहे होते हैं। एम ए शहजाद खान साहब, जो कि जोडियक एक्सपर्ट तो हैं ही, लेकिन आपको अल्फाबेटिकल हवाले से भी बताएंगे वो ट्रांजिट अगस्त में कब लगने जा रही है, किन ब्रूज को बेनिफिट होंगे और किस किस शोबे में बेनिफिट होंगे, और अल्फाबेटिकल जो नाम जिनके हैं, जिन लोगों को अपनी डेट ऑफ बर्थ नहीं पता होता, नहीं पता लगती, या जिनको पता है, उन सबके लिए ये टॉपिक है। आपको भरपूर इसके अंदर नॉलेज मिलने वाला है। आइए जानते हैं और आप लोगों के सवाल के जवाब भी हम एंड पे लेंगे। अस्सलाम वालेकुम। وعليكم السلام بسم الله الرحمن الرحيم ان الله يعمل بالعدل والاحسان بیشک اللہ حکم دیتا ہے انصاف کرنے کا اور احسان کا جی سر یہ جو ٹرانزٹ ہونے جا رہی ہے اگست کے اندر اس ٹرانزٹ کا نام کیا ہے اور کن الفابیٹیکل لوگوں کو بینیفٹس ہوگا کیونکہ کچھ لوگوں کو ڈیٹ آف برتھ نہیں پتہ ہوتی وہ نام کے حوالے سے بھی جاننا چاہتے ہیں تو کن ناموں کی مطلب کہ پروموشن ہونے والی ہے بزنس کے اندر یا جاب کر رہے ہیں اس میں اور کنوں نے احتیاط کرنی سارا کچھ پلیز بتائیے گا میرے ناظرین بڑا اچھا ہے بیٹا سوال ہے اس وقت پوری دنیا میں ہی اگر ہم غور کریں بہت پرابلمز چل رہی ہیں برطانیہ میں دیکھیں پرتشدد واقعات بنگلہ دیش معاملات ہوئے ٹیونس میں بھی ہوئے ایران اسرائیل یہ دنیا ایگری کا شکار بہت زیادہ پریشان ہے اور اتنی شہادتیں ہو رہی ہیں وہ بھی تو لوگ ہیں جو فلسطین میں شہید ہو رہے ہیں وہ بھی کوئی نام ہے نا تو آج میں نے یہ سوچا کہ سٹار سے نکل کے سیدھا الفابیٹیکل میں بتاؤں حروف کے حوالے سے کون سے حروف کون سے نام والے جو الفاظ ہیں ان کو ترقیاں ملیں گی ابھی تو اگست میں تو بے شمار اگر ہم دیکھیں غور کریں تو 5 اگست کو مرکری جو ہے وہ وکری کر گئی اور وہ یعنی کہ الٹی ہو گئی جس اور میں نے پیشن کوئی کی تھی کہ 5 اگست جو ہے بہت برا ہوگا اور حسینہ والی تو گئی اچھا ابھی جو ہے اگر ہم غور کریں تو 12 اگست کو مغرب میں مرکری جو ہے غروب ہونے جا رہا ہے ٹھیک ہے یہ بھی کوئی اچھا جگہ نہیں ہے دنیا کے 12 اگست کو اچھا 12 اگست کو ایونٹ برا دیکھ رہے ہیں ہاں اچھا نہیں اچھا پھر اگر ہم دیکھیں 26 اگست کو منگل جو ہے وہ متھن میں جا رہا ہے وہ بھی 26 اگست بھی کوئی اچھا دن نہیں آ رہا دنیا کے حوالے سے اچھا ایک اور چیز ہے اب ہم نے باتیں تو اچھی کرنی ہے نیگیٹو تو ذرا کوشش کریں نہ ہی کریں ہم اچھا بات یہ ہے کہ 2 اہم باتیں ہیں وینس جو ہے وینس جس کو ہم شکر کہتے ہیں وہ 24 اگست کو کنیا میں جا رہا ہے کنیا راشی جس کو ہم ورگو کہتے ہیں اور 26 اگست کو مرکری ایسٹ سے مشرق سے طلوع ہو جائے یہ بڑا اہم معاملہ ہے جس کے ڈائریکٹ بینیفٹس ملیں گے سر مرکری کہاں جائے 13-14 مرکری کا ذرا پلیز بتا دیں یہ مرکری ٹرانزٹ ہو رہا ہے کس میں ہو رہا ہے مرکری 26 اگست کو مشرق سے طلوع ہونے جا رہی ہے رائز ہو ٹھیک اوکے اوکے جیسے سن رائز ہوتا ہے اب جس کے بینیفٹس جو ہیں وہ ملیں گے اب کن کو ملیں گے سب سے پہلے الف اور عین الف سے جو بھی احمد ہیں انگلش میں اگر اے آئی او یو ای کہہ لیں الف اور عین والے لوگوں کو آسمہ آمنہ احمد علی ایلون ایلیا ان کو اور جو ہے لام کو بھی فائدے ملیں گے لبنا لیاقت لائبہ اور یہ کو بھی ملیں گے
यावर, यासीन, यहिया, इनको बेनिफिट्स मिलेंगे। मतलब जिनका नाम स्टार्ट इनसे हो रहा है। हाँ, इनको बेनिफिट्स मिलेंगे। अब ये हो गए अलीफ आइन लाम ये। इंग्लिश में अगर हम करें ए आई ओ यू ई एल एंड वाई, ये सेवन अल्फाबेट बताए, सेवन अल्फाबेट हो गए। उसके बाद ये जो सेवन अल्फाबेट थे, इनको जायदाद में, पैसे में फायदा, सफर में फायदा, रिलेशनशिप्स में फायदा। जो होते हैं ना, हर शख्स हाथ मिलाने वाला दोस्त नहीं होता। अभी किसी से हाथ मिलाएंगे बेहतर होंगे दोस्त मिलेंगे। यानी कि ये 26 अगस्त के बाद इनको बड़े बेनिफिट्स, रिश्ते, शादियां, ये मामलात अच्छे, एजुकेशन, प्रमोशंस, ट्रांसफर्स, अच्छी जगहों पे ये अच्छे होंगे। इनको लिटिगेशन हो, मामलात हो, अदालती मामलात कोई भी हो, गल मरल्ला खानदानी कोई भी प्रॉब्लम्स है, वहां लोग अल्लाह के हुक्म से। हाउसवाइफ को भी खुशी है, लोग कहे हमारे हस्बैंड हमें इज्जत नहीं करते, हो शुरू हो जाए, उनको हस्बैंड पैसे नहीं देते, पैसे मिलना शुरू हो, उनके बच्चे तरक्की नहीं कर रहे, तरक्की हो जाए, यानी खुशियां। अच्छा, ये सब 26 अगस्त के बाद होगा? जी हाँ। अच्छा, मतलब आप बता रहे हैं अलिफ आइन ये लाम वाले जिनका नाम स्टार्ट हो रहा है उनको ये सब ज्यादा बेनिफिट मिलेगा। उसके बाद आ जाएंगे हम बे और वाओ पे, बे बुशरा बल्कि बनियामीन बलावल, मतलब एटीसी कोई भी नाम अगर इसे, वरदा, वकास, वजीहा, बे वाओ वाले, ये भी जायदाद हो, एग्रीकल्चर लैंड्स हो, डोमेस्टिक्स हो, कमर्शियल लैंड्स हो, ट्रेवलिंग हो, बिजनेस B2B हो, कोई भी उसमें इनको अच्छा सिला मिलेगा, इन्वेस्टमेंट्स करें बेहतरी होगी, ओवरसीज भी कर ले पाकिस्तान में या दुनिया में जो भी है ओवरसीज अपने हवाले से वो भी करें, बड़ा फायदा रहे। जानवरों में काम करें, मवेशी होते हैं, लाइफ स्टॉक जिसे हम कहते हैं, शीप, गायें, बकरी, भेड़, पोल्ट्री में कामयाबी मिलेगी। बड़ी अहम बातें हैं ये बे और वाओ वालों को। जी हाँ, सारे ठीक है, इनमें फायदे। ये हो गए हम नौ अल्फाबेट। अब हम आ रहे हैं दसवां अल्फाबेट, वो है बड़ा खुश नसीब, वो है मीम। मीम बहनाम मैकमिलन मारिया उदसर माजिद महमूद, इनको बेनिफिट्स है। ये पेट्रोल पंप्स, गोल्ड, कपड़ा, धातु, मेटल्स, इन पे वर्क करें, एजुकेशन। अच्छा, जिनका नाम मोहम्मद जुहेब है वो भी मोहम्मद एम है और जुहेब नहीं, वो जुहेब होगा क्योंकि उसे मोहम्मद अगर पुकारते हैं कॉलिंग नेम तब वो। अच्छा अच्छा ठीक है, ये बड़ी अहम आपने बात की। अब जो मिडिल ईस्ट में बहुत गया उधर डायरेक्ट इसी तरह एक ही नेम होता है, मोहम्मद अहमद। इधर है रवाज, तीन तीन चार चार शजराना सब बना लेना, लंबा लंबा हमने करना होता है, तो फिर जो नेम जो बीच में मेरा है जैसे मैं शजाद हूँ, पूरा ही बना लिया, बीच में हूँ तो शजाद हूँ, तो इसको देखेंगे ना। हाँ अच्छा, अब इनको मीम वालों को बड़े बेनिफिट्स होंगे और ऑर्डरिंग भी होंगी इनकी कमाल की, तो इनको अच्छे बेनिफिट्स हो। अब ये कितने हो गए अल्फाबेट? नौ हो गए, दस हो, दस हो, दस हो, अल्फाबेट हो गए। ठीक है, अच्छा, 18 अल्फाबेट बताने हमने 18 अल्फाबेट बताने 18 26 अल्फाबेट होते हैं। अच्छा, 18 बताओ। अब आएंगे उसके बाद पे और गाइन, पे परवेज, पलवशा, परवीन, गफूर, गजाला, इनको बड़े बेनिफिट, प्रोफेशनल लिस्ट होते, आगे निकलेंगे, कामयाबियां मिलेंगी, जो मेंटली तौर पे डिस्टर्ब थे 26 अगस्त के बाद बेहतरी इंशाल्लाह, अल्लाह के हुक्म से मिलेंगी कामयाबी, बिल्कुल।
उसके बाद हम आते हैं आर और टी में, आर रहमान, रजा, टी तलहा, तानिया, इन्हें बड़े बेनिफिट, सफर करें, बिजनेस करें, जो ये इन्होंने बंद किए हुए थे काम, लेजी हुए थे, एक्टिव हो, सेहत का भी ठीक होंगी, सेहत के बड़े मसले इनके थे वो ठीक होंगे। उसके बाद हम आएंगे फे में, फलक, फरवा, फहमीदा, फातिमा, आपका नाम ले लिया हमने तो आप देख लीजिएगा स्पेशल है अभी के भी हालात और अच्छे होंगे, हालात फेमस होंगे। हाँ जी, हमने प्रीवियस प्रोग्राम किया था जिसमें आपने बताया था घर बना लेंगे, ये पिछली वीडियो हमने किया 2024-25 में, तो ये लोग अब स्टार्ट कर दें जिनके नाम आप ले रहे हैं कि ये जो जोडिक बताए थे उनको बेनिफिट था, क्योंकि बहुत से लोगों ने इस पे पूछा। ये भी स्टार्ट कर ले, ये लोग भी स्टार्ट कर लें, रजिस्ट्रियां करवा लें, प्लॉट में कोई भी पोजेशन ले लें, अगर जो उन्होंने सिर्फ अब रजिस्ट्री करवाई है पोजेशन के लिए, फिजिकल पोजेशन ले लें, चार दीवारियां करवा लें, हो जाएगा। अच्छा, आप देखते हैं उसके बाद हालात प्रॉपर्टी के काम कर रहे हैं उनके लिए बेनिफिट्स मिलेंगे। अब प्रॉपर्टी का काम बड़ा नॉर्मल चल रहा था, प्रॉपर्टी से रिलेटेड आपको लगता है कि बेनिफिट्स होंगे? वो इसमें जो है वो चार हरूफ ऐसे हैं जिनको प्रॉपर्टी में ज्यादा फायदा होगा, वो होगा बे, वाओ, पे और गाइन। पे और गाइन, पे गाइन, बे और वाओ, ये चार अलग प्रॉपर्टी के लिए। ठीक, उसके बाद आ जाता है एस, शहजाद, एस सुलमान, साइमा, शाहरुख, सुलमान, सलमान, साइम, सचिन, ये लोगों के लिए सफर भी अच्छे हैं, ट्रांसिट, अगर ये माइग्रेशन करना चाहें, जगह दूसरी जगह जाना चाहें वो भी अच्छा है, प्रमोशंस भी हैं, और क्या कहते हैं, अगर कोई इम्तिहान देते हैं मुकाबले का वो भी क्लियर करेंगे, ऐसे बेनिफिट्स आ रहे हैं। ठीक है, सेहत में जो इनकी खराबी रही बेहतरी होगी, सेहत में नहीं ये चल रहे ठीक, बड़ी प्रॉब्लम चल रही काफी लोगों को, ऐसे मेंटली जो डिस्टर्ब थे एक्टिव होना शुरू हो जाएंगे, ये बड़ी अहम बात बता रहा हूँ मैं, आपको सवाल आ जाएंगे खान साहब आपने बिल्कुल ठीक कहा। ठीक है, अच्छा उसके बाद आखिरी फिर दो आ गए हैं, वो हैं डी और सी, दाल और चे, दाल गलावर, दानिया, दाइमा, दाइम, दानिश, दरख, दानिश और चे, चांडियो, चंदा, चौधरी, लोगों को बड़े बेनिफिट्स मिलेंगे, ये घूमें, मार्केटिंग्स करें, स्टॉक एक्सचेंज में जाएं, पूरी दुनिया के लिए प्रोग्राम हो रहा है, खाली पाकिस्तान के लिए नहीं हो रहा, पूरी दुनिया के लिए, सारे सुन जी इस चीजों का जमाए, इंशाल्लाह बेहतरी होगी, तो अल्लाह के हुक्म से कामयाबी मिलेगी, मेरी दुआएं अपनी भी आप सबको कामयाबियां मिले जी जी। अल्फाबेट में से हमने सारा अल्फाबेट बताए, बाकी रह गए बताएंगे जी जी। मुझे ये बताएं कि यहाँ पे काफी लोग हमें देख रहे होते हैं जो सरकारी महकमे के लोग हैं, उनके हवाले से कुछ प्रमोशन किन अल्फाबेट की देखते हैं, जो सरकार से रिलेटेड जुड़े हुए लोग हैं उनको प्रमोशन किस में मिलेगी ज्यादा? उनको एस वाले जो हैं उनको प्रमोशंस के बड़े चांस है, वोवल्स को हैं, ए ई आई ओ यू ई को बड़े चांस है, पी एन जी को बड़ा चांस है, एस को बड़ा चांस है, ये जी। ठीक है, अच्छा हेल्थ के हवाले से भी बता दें किनकी हेल्थ इसके टाइम पे अच्छी होगी, जितने भी अल्फाबेट हैं जो परेशान थे बीमारी में। एस वाले लोगों को मैंने खास तौर पे बताया कि वो इस महीने थोड़े बीमार रहेंगे अभी, लेकिन वो 26 के बाद ठीक होना शुरू होंगे, सेहत का ख्याल रखें, एस वाले। ठीक है, और बाकी जो नाज़रीन एम ए शहज़ाद साहब ने बताए हैं नेम्स के अल्फ़ाबेट, वो लोग तरक्की करने जा रहे हैं, तो प्लीज़ अपने जो ये टॉपिक हम कर रहे होते हैं ये बड़ी रिसर्च के बाद आप सबके सामने आता है, तो इस पर थोड़ी सी ज़रा नज़र रखा करें ताकि आप लोगों को इसमें बेनिफिट्स मिल सकें। बाकी सर आपकी आपसे कुछ सवाल भी हैं लोगों के मेरे पास आए हुए, मैं चाहूँगा आपसे वो मैं करूँ। अच्छा जी, थैंक यू सर, मेरा नाम तानिया है, मेरा स्टार स्कॉर्पियो है, बर्थडे के हिसाब से थैंक यू सो मच, इन्होंने आपको थैंक यू किया। थैंक यू खरी होती है, और आपकी प्रेडिक्शंस जो
एजोडिक से रिलेटेड है, बिल्कुल ठीक है, आपने मेरे बारे में जो बताया वो ठीक बताया, मैं उस चीज से गुजरी हूँ। अच्छा जी, अस्सलाम वालेकुम, मेरे बेटे का नाम एम शाहजेब है, 24/11/2000 उसकी डेट ऑफ बर्थ है, रात 12:15 पर पैदा हुआ है, उसकी पढ़ाई के बारे में बता दें, कौन सी लाइन कोर्स वो कर सकता है स्टार के हवाले से? आईटी दे दें, उसमें ये अच्छा चलेगा, या फिर ये कॉमर्स की फील्ड दे दें, उसमें ये ठीक रहेगा। दूसरा, मेरी आज ही एक अहम पेशन गोई पूरे पाकिस्तान को मुबारक हो, मैंने अपने चैनल पे भी की थी, इंटरनेशनल पामिस्ट एम ए शाहजाद, एक दो और चैनल पे की थी, कि अर्शद नदीम जो है वो गोल्ड मेडल लाएगा, पाकिस्तान को मुबारक। और आपने ए का भी कहा था कि अर्शद ए है, ए तरक्की करेगा, तो ए ने अर्शद भी आ गया। बिल्कुल, आपसे बिल्कुल ठीक कहा, और वाकई पेशेंट कोई नाजरीन एम ए शहजाद साहब की ये भी ठीक हुई है। अच्छा सर, फारूक के बारे में बता दें, 4/1979, जॉब नहीं है इनके पास। देखिए, अल्लाह करे कि आपको मिल जाए, लेकिन मैं समझता हूँ कि 2-3 महीने की बात हो। ठीक है। अच्छा नेक्स्ट है कि नाम समरीन फरा है, डेट ऑफ बर्थ है 18/12, स्टार सेजिटेरियस है, मेरे हालात कब सही होंगे, 2 बच्चे हैं, हर तरफ से परेशान हूं, क्या करना चाहिए? हाँ, मैं तो काफी परेशानी देखी है, करना क्या है, पॉजिटिव ही रहो और अगले साल से बेहतरी, और एक तस्बीह पढ़ा करो, या खालिक को 531 मरतबा असर की नमाज पढ़ ली, अल्लाह खैर करे इंशाल्लाह। मेरा नाम गुलनाज है, स्टार लियो है, मेरा नाम मीम से नहीं है, मेरे पहले डिवोर्स हुई है, अब सेकंड शादी है, मुझे औलाद नहीं है, मेरे हस्बैंड की जॉब नहीं है, प्लीज कुछ बताएं, मतलब दूसरी शादी की तरफ जा रहे हैं। सुबह निहार मुंह सेब खाया करें, नंबर वन, एक तस्बीह पढ़ा करें, बहुत जरूरी है, या अल्लाह या सलाम 101 मरतबा असर की नमाज के बाद, अल्लाह खैर करे। द्रक्षा नाम है, 30/10/2010 में पैदा हुई है, पढ़ाई में कमजोर है, नजरे बद है, क्या है इसके साथ? कुछ नहीं है, मैंने आज बता दिया आपको, इंशाल्लाह 26 अगस्त के बाद आप भी ठीक हो जाओगी, क्योंकि आप डी में शामिल हैं, जैसे कि मैं कह रहा था दानिया, तो ये आपका आ गया। ठीक है। नौशीन नाम है, डेट ऑफ बर्थ 15/1985, मेरा ब्रूज कौन सा है? ब्रूज अकरब है, स्कॉर्पियो है, और मंगल मुबारक दिन है। ठीक है। नाम फाइका आमिर, डेट ऑफ बर्थ 8/5/1980, टाइम ऑफ बर्थ सुबह फजर में, बर्थ प्लेस भावलपुर, मेरी मैरिड लाइफ सेपरेशन की तरफ जा रही है, प्लीज बता दें जॉब सेफ रहेगी, उसमें कोई मुश्किलात तो नहीं आएंगी, फाइनेंशियल प्रॉब्लम हो गई है, ठीक हो जाएंगी? हाँ, काफी ऊपर से एकदम ही सारी मुसीबतें आई हैं, अल्लाह पाक एक तो सदका दें आप बेटा, और सदका आप अपने हाथ की रोटी का तो बढ़ावा करें, रात दिन कोई भी हो, किसी भी रंग का कुत्ता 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 ही होता है, उससे बड़ा फर्क पड़ेगा। दूसरा, एक तस्वीर पढ़ा करो, या वदूद या लतीफ, कसरत से पढ़ो, खुली आएगी। मेरा नाम अरफान अली है, मेरा काम बहुत मुश्किलात के लिए है, मेरे काम में बहुत मुश्किलात हैं, क्या मेरे बारे में बता सकते हैं कुछ? अरफान नाम है, अरफान, लेकिन डेट ऑफ बर्थ नहीं बेटा, इंशाल्लाह अगले महीने से बेहतरी है, और पार्टनरशिप नहीं करनी। ठीक है। मेरी डेट ऑफ बर्थ 2/07/1979, नाम है समीना, सेकंड मैरिज है, क्या मेरी औलाद होगी समीना की? सॉरी, साइमा नाम है, समीना नहीं है, साइमा, साइमा नाम है, 2/07/1979, सेकंड मैरिज के लिए पूछ रही है, और मेरी औलाद होगी सेकंड मैरिज से? अगले साल अल्लाह के हुक्म से जो है शादी हो जाएगी, और दूसरी बात ये है कि उम्र तो माशाल्लाह 45 हो गई है, सुबह निहार हूँ अभी से सेव खाना शुरू कर दो, अल्लाह खैर करेगा, होगी ना। एक तस्बीह पढ़ा करो, सहमा या खालिक या बारी या हुमा नवाज नाम है, लॉ की स्टूडेंट है, किसी भी काम में जल्द कामयाबी नहीं मिलती, प्लीज कोई हल बता दें, जॉब भी करना चाहती हूँ पर कोई अच्छी जॉब नहीं मिलती, मुझे मेरे स्टार का नहीं पता, वो बता दें, डेट ऑफ बर्थ का नहीं पता। कौन से सन में मैट्रिक हो, उसके बाद अंदाजा लगा लें, आपको उम्र का ही नहीं पता। खैर, कुछ लोगों का लेट भी होता है, नाम बड़ा अच्छा है,
ये लॉ के हवाले से इसको मुकम्मल करें, लॉ को और प्रैक्टिस करना। प्रैक्टिस में 2 साल लग जाते हैं लेकिन हिम्मत नहीं हारनी। जवानी की मुश्किल जो होती हैं वो बहुत कुछ सिखाती हैं, तरक्की करो इंशाल्लाह। कैंसेरियन है नाम से, कैंसर को देखें। नाम से कैंसर, कैंसर। अच्छा जी, रुवायदा मंजूर नाम है, डेट ऑफ बर्थ है 28/8/1991, 2:10 AM रात को पैदा हुई है। मेरी शादी कब होगी रुवायदा की? तुम्हारा डेट ऑफ बर्थ बताओ। 28/8/1991। 2026 में हो जाएगी शादी अल्लाह को। अच्छा सर, मेरा नाम अब्बास अली है, डेट ऑफ बर्थ का नहीं पता। मेरा काम करने को दिल नहीं करता, काम पर जाता हूँ और बीमार हो जाता हूँ। मेरे बारे में कुछ बता दे, मुझे क्या मसला है? बेटे पहले आप अपने बारे में तो बताएं ना कि आपकी उम्र क्या है, 1 साल के बच्चे हो कि 100 साल के हो, अंदाजा हो। अगर सवाल कर रहे हैं आपका हम अगली दफा अंदाजा लिखेंगे, 30 क्यों 35 क्यों पता ही नहीं है आप कितने साल के। ठीक है, अब्बास अली नाम है, वैसे नाम से एरीज है। नाम बहुत बड़ा है, 1/12 है, लेकिन उम्र नहीं ना पता बच्चे की, अंदाजा तो लिख देना 28 का हूँ 30 का हूँ। ठीक है नाज़रीन, सवाल तो बहुत ज्यादा है लेकिन क्या करें, आपको इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में बताएंगे, क्योंकि और भी बहुत से सवाल अभी भी हमारे पास हैं। और इंशाल्लाह अगले व्लॉग में एम ए शहज़ाद साहब के साथ हम जो प्रोग्राम करेंगे उसमें लास्ट में इसी तरह आप लोगों के सवाल लेंगे। सबके एक प्रोग्राम में सवाल लेना बड़ा मुश्किल हो जाता है, और एम ए शहज़ाद साहब की रिसर्च भी होती है, तो उसके बाद हम आपको उसका जवाब भी देंगे। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पे क्लिक करें ताकि वीडियो सबसे पहले आपके पास आ जाए। अपना ख्याल रखिएगा, मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़ सर।